तमिलनाडु एमपी के बाद केरल में कोल्ड कफ सिरप पर बैन। एमपी में दवा लिखने वाले डॉक्टर और दवा कंपनी पर एफआईआर। डॉक्टर हुआ गिरफ्तार। बिहार में आज से बीजेपी की सुझाव यात्रा का आगाज। जनता की राय लेकर तैयार करेगी मैनिफेस्टो। गिरिराज के निशाने पर विपक्ष, कहा बिहार में नहीं आएगा जंगल राज। पीएम मोदी के निमंत्रण पर अगले हफ्ते भारत आएंगे ब्रिटेन के पीएम स्टारमर। भारत यूके विजन 2035 साझेदारी पर होगी चर्चा। व्यापारिक रिश्तों को मजबूत करने पर फोकस। गाजा में इजरायल के हमले के बीच ट्रंप का बड़ा दावा। गाजा से आंशिक रूप से वापसी पर सहमत हुआ है इजरायल। हमास की पुष्टि के बाद लागू होगा युद्ध विराम।